आपने देखा होगा कि कुछ क्लिनिक्स में हेयर ग्राफ्ट्स को इम्प्लांट करते समय उन्हें सही तरीके से हैंडल नहीं किया जाता। इसकी वजह से ग्राफ्ट्स पर अननेसेसरी प्रेशर या बेंडिंग आ सकती है, जो उनकी सर्वाइवल और फाइनल रिजल्ट को प्रभावित कर सकती है। लेकिन आरएमडी हेयर ट्रांसप्लांट क्लिनिक में हम हर एक ग्राफ्ट की वैल्यू को समझते हैं, इसलिए हमारी एक्सपीरियंस टीम कीप इम्प्लांटर टेक्निक का इस्तेमाल करती है, जिससे ग्राफ्ट्स को बेहद जेंटली इम्प्लांट किया जाता है और उन्हें सही एंगल, सही डायरेक्शन में प्लेस किया जाता है। यही वजह है कि हमारा पूरा फोकस हर ग्राफ्ट को मैक्सिमम प्रोटेक्शन देने और आपको नेचुरल, हाई डेंसिटी और बेहतर रिजल्ट्स दिलाने पर होता है। अगर आप भी हेयर फॉल या बॉल्डनेस से परेशान हैं और एक ट्रस्टेड हेयर ट्रांसप्लांट क्लिनिक की तलाश में हैं, तो आज ही आरएमडी हेयर ट्रांसप्लांट क्लिनिक विजिट करें और अपना कंसल्टेशन बुक कराएं।